प्रधानमंत्री पंडित नेहरू मौलाना आझाद सरदार वल्लभभाई पटेल यांच्या समोर प्रश्न पडला देशात लोककल्याणासाठी योजना आणि कायदे असणं आवश्यक आहे त्याच वेळी हे महत्वाचे कार्य पूर्ण केले हे के आपल्या भारत देशाचे महामानव भारतरत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांनी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांनी आपल्या देशाचे संविधान रूप देशातील कायदे कसे असावे कायद्यानुसार निर्णय कसा द्यावा आणि सुसज्ज भारताची न्याय व्यवस्था कशी असावी असे एक अभूतपूर्व कार्य त्यांनी केले देशात सर्वांना समान न्याय प्रत्येकाला समान हक्क वैचारिक स्वातंत्र्य हे सर्व आपल्या संविधानाद्वारे देशाला प्रदान केले त्यामुळेच त्यांना देशाचा सर्वोच्च किताब भारतरत्न बहाल करण्यात आला i Tipo o coração Tipo

कमिटी द्वारा निश्चित की हुई संविधान की रूपरेखा को प्रस्तुत करता हूं और निवेदन करता हूं कि इस पर विचार किया जाए राष्ट्रपति महोदय सर मैं इस सदन में उपस्थित उन लोगों में से एक हूं जो जानते हैं कि इस संविधान का मसौदा तैयार करने में डॉक्टर अंबेडकर ने कितनी मेहनत और लगन खर्च की है शायद सदन को पता हो कि उसके द्वारा मनोनीत सात सदस्यों में से एक ने इस्तीफा दे दिया और उसकी जगह किसी और को नहीं लिया गया सदस्य थे अमेरिका में तो उनकी जगह भी खाली रही और एक और सदस्य अपने कुछ कामों में राज्य के कामों में व्यस्त रहे इसलिए उनकी जगह भी खाली रही एक या दो सदस्य दिल्ली के बाहर थे और शायद सेहत की वजह से शामिल न हो सके इसलिए आखिर में हुआ यू के हसोदा तैयार करने का सारा भार आ पड़ा डॉक्टर अंबेडकर पर और मुझे कोई शक नहीं कि हम सब उनके अनुग्रहित है ताला। तो दिए तो दिए तो दिया जा रहा है वो मेरे अकेले का नहीं है इसका कुछ हिस्सा जाता है सर बी एन राव को जो कि हमारी इस सभा के संवैधानिक सलाहकार हैं जिन्होंने ड्राफ्टिंग कमेटी के विचार करने के लिए संविधान का कच्चा मसौदा तैयार किया इस श्रेय का कुछ हिस्सा उस ड्राफ्टिंग कमेटी के सदस्यों को भी जाना चाहिए मैं यहाँ पर संविधान की अच्छाइयां गिराने नहीं जाऊंगा क्योंकि मुझे लगता है कि संविधान कितना भी अच्छा क्यों ना हो वो अंततः बुरा साबित होगा अगर उसे इस्तेमाल में लाने वाले लोग बुरे होंगे संविधान कितना भी बुरा क्यों ना अच्छा हो वो अंततः अच्छा साबित होगा अगर उसे इस्तेमाल में लाने वाले लोग अच्छे इसलिए जनता और उसके राजनीतिक दलों की भूमिका को संदर्भ में लाए बिना संविधान पर कोई भी निर्णय देना या कोई भी टिप्पणी करना मेरे विचार में व्यर्थ होगा संघटित वहां संघर्ष करा संघर्ष करा संघर्ष करा छत्रपती शिवाजी महाराजांचं स्वराज्य म्हणले नाही मी असं का म्हणतोय ते लक्षात घेऊ कारण डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी छत्रपती शिवाजी महाराजांचं स्वराज्य डोळ्यासमोर ठेवून राज्य घटना छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणायचे की हे राज्य म्हणजे काळात राजा बाबासाहेब आंबेडकरांनी लोकशाही तुम्हाला तुम्हाला भाज्या बनवा त्याच्यामुळे सर्वांना कायद्याचं पालन करा आणि कायद्याचा आदर करा क्रांतिकारी याशिवाय जय म्हणजे